आउज़बलि शहीतम बसम्स वरम् वर्कू मेरा नाम सलमान दुरानी है यह वीडियो बनाने का मेरा कोई इरादा नहीं था मगर एक कमेंट ऐसा आया जिसको मैं डिस्प्ले नहीं कर सकता था और मेरे वो फिल्टर में चला गया था वो आर एस एस के किसी बंदे ने इंडिया से किया था तो उसका जवाब देने के लिए यह वीडियो मैं बना रहा हूँ और ख़ास तौर पर इंडियन ऑडियंस जो मेरी बहुत छोटी सी है अवल तो मेरे फॉलोवर्स इतने हैं ही नहीं और बहुत सारे फॉलोअर्स जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब ही नहीं किया जो कि मोर देन 80 परसेंट हैं वो मेरी वीडियोस देखते तो ज़रूर हैं मगर मुझे फॉलो नहीं करते और उनमें से एक अच्छी अक्सरियत इंडिया के लोगों की है ये वीडियो ख़ास तौर पर इंडिया के उन पढ़े लिखे लोगों के लिए है जो कि गौर व फिक्र करना जानते हैं और उनके अच्छे कमेंट्स मुझे मिल जाते हैं आर के बहुत सारे सिंबल्स, उनकी बॉडी लैंग्वेज फ्री मैसनरी की बॉडी लैंग्वेज प्लस सिंबल से मिलती जुलती है बल्कि या यूँ कह लें कि उन्हें अडॉप्ट किया गया है या फिर ये उन्हीं का एक छोटा सा हिस्सा है इसको मैं साबित करूँगा आज फ्री मेसनरी किसी भी मजहब या दीन पर जरब लगाने से नहीं चुकती है आपने सही सुना मैंने लफ्ज़ दीन इस्तेमाल किया है और उसके लिए वो मजहबी रुझान रखने वाले आम लोग या उनके जो कि इस स्पेसिफिक फील्ड के अंदर बहुत कम इल्म रखते हैं स्पेसिफिक फील्ड से मुरादे मेरी इस शैतानी क़वतें जो कि पीछे बहुत खामोशी से काम कर रही हैं इस स्पेसिफिक फील्ड के अंदर बहुत कम उनका इल्म होता है या बहुत सतही इल्म होता है तो उन आम लोगों को या उनके आलम को या उल्मा को जो कि किसी भी मजहब का हो सकता है इंक्लूडिंग मुसलमान तो इन लोगों में दुनिया परस्त लोगों को जो कि दुनिया का फेम और दौलत चाहते हैं दुनिया में अपनी वाहवा चाहते हैं या उनके अंदर की जो शैतानी ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा होती हैं उन लोगों को इस्तेमाल करके उनको उन्हीं के मजहब में या दीन में बहुत आस्तिकी के साथ अपने कल्ट के साथ जोड़ देते हैं और मजहब पसंद लोग जो कि इन लोगों के साथ जुड़े होते हैं वो उसको अपना ही फ़िरका समझ रहे होते हैं जबकि वो कल्ट होता है और उसके उल्मा या रहनुमा दुनिया के मज़े लूट रहे होते हैं जो बज़ाहिर बहुत ज्यादा रिलीजियस नजर आते हैं फंड्स पर चलने वाले ये मजहबी कर्ल्स जो कि लोगों को ये जाहिर करते हैं कि ये चंदों ऑर्डिनेशन से एक फिर चल रहा है दरअसल अपने आप को खुदा का या खुदा की तरफ से भेजा गया सही फिरका बताकर उस मज़हब की असल तालीमत और उसकी वैल्यूज को एक साइड पर कर, कर। उस कल के रहनुमाओं को या उस कल के ऊपर की टॉप के उलमाओं को या ऊपर की टॉप चेन ऑफ कमांड को जो कि उस कल्ट को लेकर चल रही होती है उन्हें खुदा का बरगजीदा बंदा बनाकर एक नेक बंदा बनाकर कर आवाम के सामने पेश कर देती है और एक आम इंसान जिसकी मालूम जिसकी नॉलेज अपने मजहब की इतनी ज़्यादा नहीं होती है तो वो इस चूरन को खरीद लेता है जैसा कि मैंने कहा कि आर एस एस के कनेक्शन फ्री मैसनरी के साथ हैं या उसी की वो कोई थर्ड या फोर्थ लेवल की ब्रांच है तो इसको साबित करने के लिए एक में आसान अल्फाज में फ्री मैसनरी का जो एप्रेन होता है उसको मैं सामने रख देता हूँ मगर उस एप्रेन को सामने रखने से पहले चंद बुनियादी चीज़ें आर एस एस की फ्री मैसनरी के साथ जोड़ना बताना ज़रूरी है और मैं हिंदुस्तान के रहने वाले पढ़े लिखे जो समझदार लोग हैं जो इन चीज़ों से अपने आप को बचाते हैं और इन चीज़ों की तरफ वो गौरव फिक्र करते हैं उनके सामने मैं एक पोर्टफोलियो रख दूँगा बाकी अपनी तहकीक आप खुद कर लीजिएगा सबसे पहली और अहम बात यह है कि आर एस एस के अंदर तमाम मेम्बर्स मर्द ही होते हैं और ये आपस में एक दूसरे को भाई से तजबी देते हैं यानी ब्रदरहुड और इस ब्रदरहुड का मतलब ये है कि तमाम हिंदू एक बराबर रहेंगे यानी एक ही लेवल पर होंगे ताकि उनके ऊपर जुल्म ना किया जाए फ्री मिशनरी के अंदर भी बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट है यानि ब्रदरहुड का कॉन्सेप्ट और ये सब अपने आप को एक जैसा समझते हैं कि अगर एक के ऊपर भी तकलीफ होगी तो दूसरा फौरन उसको सपोर्ट करने आ जाता है ये सब ऐसा ही है क्या नहीं चलें अगली चीज देखते हैं आर एस एस के नए मेंबर्स के लिए हुक्म होता है कि कुछ साल के लिए या कुछ अरसे के लिए वो मंदिरों में जाना छोड़ दें अपनी पूजा पाठ को छोड़ दें क्यों होता है और साथ साथ आर एस एस जिन जिन इलाकों के ऊपर उनका होल्ड होता है वहां पर हर मंदिर के अंदर शिवलिंगा या शिवालिंग को ढूंढना रखना जरूरी समझते हैं क्यों मुसलमानों को बता दूं को शिवलिंगा या शिवलिंग होता क्या है क्योंकि मुसलमानों को इल्म नहीं है उनको नाम जरूर पता होगा खास तौर पे हिंदुस्तान से बाहर के मुसलमानों को जो कि इंडियन मूवीज़ को देखते हैं मगर उनको पता नहीं होगा कि ये है क्या उसके लिए ये देख लें कि ये क्या होता है जिस तरह हिंदुस्तान के अंदर मूर्ति पूजा मंदिरों में जाने से मना किया जाता है उसी तरह मुसलमानों में भी एक कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं से आ चुका है कि कुरान और हदीस को डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए गुमराह हो जाता है दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में खास तौर तो पर कैनेडा के अंदर जो कुरने पाक इंग्लिश वर्जन में होता है वो मैंने सैकड़ों के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किए हैं नॉन मुस्लिम में और अल्हम्दुलिल्लाह उससे बहुत सारे लोगों को हिदायत भी मिली तो कुरने पाक को डायरेक्ट ना पढ़ने का हुक्म आम मुसलमानों में देना तो बात हो रही थी आर की तो इनका ये भगवा झंडा ट्राइंगल शेप में क्यों है और ट्राइंगल शेप में ही क्यों कटा हुआ है अगर आप गौर करें तो इस भगवा झंडे के अंदर तीन हैं, दो छोटे और एक बड़ा और इनके अंदर यानी आरएसएस की जो ऊपर की कमांड है उनमें इसको त्रिभ्रुज कहा जाता है अगर हिंदी में कहें तो ये त्रिब्रुज हैं गौर फिक्र आप ही ने करना है और फ्रीमेसनरी के अंदर भी ट्रायंगल को एक बहुत अहमियत दी जाती है फिर आ जाते हैं इनकी शाखों के ऊपर जो कि पूरे हिंदुस्तान में फैली हुई हैं यही नहीं बल्कि वो इंटरनेशनल लेवल पर भी काम कर रही हैं ये शाखें या ब्रांचेस जो इनकी ज़ुबान में शाखाएँ कहा जाता है बिल्कुल इसी तरह फ्रीमेसनरी की भी ब्रांचेस होती हैं और सब ब्रांचेस होती हैं तो पूरा ये पैटर्न दोनों का एक ही जैसा है क्या ये सब ऐसे ही है नहीं फिर इन ब्रांचेस के अंदर फ्री मेसनरी के अंदर भी मीटिंग्स पर बहुत अहमियत होती है कि किसने क्या किया कौन कहा है कौन क्या कर रहा है कौन क्या कर सकता है तो आर एस एस के अंदर भी मुलाकातें या मीटिंग्स लाजमी होती हैं जिसकी मैं तफसील अपनी पहली वीडियो में दे चुका हूँ तो आप जाके देख सकते हैं फिर आते हैं फ्री मेसनरी के हवाले से ये फ़िज़िकल फिटनेस को भी सपोर्ट करते हैं तो यहाँ पर भी फिजिकल फिटनेस है यानी कि आर एस एस में भी फिजिकल फिटनेस पर सपोर्ट की जाती है फ्री क्योंकि एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो इनके पास दौलत का अंबार लगा हुआ है तो इनके मेंबर्स को पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी जिम्स में बड़े बड़े क्लब्स में फ्री मेंबरशिप दी जाती है यह तो छोटे मोटे लेवल के लोग होते हैं जो कि मुख्तलिफ क्लब्स की लाखों रुपए की मेंबरशिप लेके वहाँ पे जाते हैं उनकी सब की सब की सब ब्रांचेस वाले जबकि फ्री मेसनरी की मेंबरशिप्स पूरी दुनिया में हर जगह तकरीबन फ्री होती है या फ्री ही होती है और जहाँ पे इनको कहीं पैसे देने होते हैं तो वहाँ पे कोई मल्टा इंटरनेशनल कंपनी इनको इस्पॉन्सर कर देती है और वहाँ पे ये फिज़िकल फिटनेस और गेम्स में हिस्सा डालते हैं बिल्कुल उसी तरह जैसे आर के मेम्बर्स फिज़िकल फिटनेस पर तो देते हैं इसी तरह इनके इलमी बहस व उसके हवाले से दलील को अपनाना देना ये भी मामला रहता है वो उसके लिए इंटरनेशनल फर्म्स हैं मैं फ्री की बात कर रहा हूँ और आर एस एस के अंदर इन शाखाओं के अंदर यानी इन ब्रांचेस के अंदर ये डिस्कशंस होती हैं जिसकी एक मिसाल में पिछली वीडियो के अंदर नथुर राम गौडसे की दे चुका हूँ और अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखी है तो वो, वो आप इस वीडियो को देख लें कि उसने किस तरह गांधी का कत्ल किया और उसको किस तरह आर एस एस को निकाल लिया गया और वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर गया था क्या ये सब कुछ ऐसे ही है आरएसएस के तीन लेवल्स हैं जिसमें वो रहनुमा की पोजीशन पे जाता है और इसी तरह फ्री मेसनरी के भी तीन लेवल्स हैं क्योंकि ये दोनों यानि आर और फ्री मेसनरी ये टैरो कार्ड सितारे इल्म इल्मात वक्त का इल्म ये तमाम ूम के ऊपर वो अपने बहुत सारे मामलों को लेकर चलता है और उस हिसाब से अपनी चीज़ें एडजस्ट करता है तो उसमें से सिर्फ मैं एक मिसाल दूंगा कार्ड की माइंड बॉडी सोल ये भी तीन लेवल्स हैं इसी तरह सब के कुछ लेवल्स हैं इन सब के तीन तीन लेवल्स होते हैं ये तीन लेवल्स क्या ऐसे ही हैं आर के भी तीन बुनियादी दर्जे हैं जिसमें वो सीनियर पोजिशन पर आता है तो और इनके भी तीन लेवल्स हैं जो कि सीनियर पोजिशन पर आता है तो ये भी क्या ऐसे ही है यहाँ पर मैं मुसलमानों को बताता चलूँ कि अल्लाह इज़्ज़त ने यहूम उतारे हैं ये पाम रीडिंग सितारों के इल्म इल्मुल आदाद ये मुसलमानों के लिए इंसानों के लिए टेस्ट के लिए उतारे गए थे इन पे यकीन करना यानी इन इल्म की बुनियाद के ऊपर मुस्तबिल की पेशन गोई करना या इन पे यकीन करना इस्लाम में सख्त है और जो इस पे यकीन कर लेता है तो वो इस्लाम के कमज़ोर तरीन हिस्से में जाके बैठ जाता है वो ग्रे एरिया कहलाता है जिसको मुनाफिकीन के लिए जगह दी गई है इस्लाम के अंदर तो वो मुनाफिक होते हैं जो कि इनूम के ऊपर इन यकीन करते हैं और उनके हिसाब से चलते हैं और उसमें से कुछ ज़्यादा शिद्दत अख्तियार करते हैं और इसका इसको बयान करने वाले लोग इसको जो बहुत यकीन के साथ कहते हैं और इसमें ये चाशनी मिलाते हैं कि अलफाक़ी तो सब अल्लाह को ही पता होगा सिर्फ हम इल्म के बुनियाद पे कह रहे हैं तो भाई आप पढ़ते क्यों इन चक्करों में ऐसे लोग जो कि दूसरों के ईमान को कमज़ोर कर देते हैं सिर्फ अपनी दुनिया परस्ती के चक्कर में शोहरत के लिए पैसों के लिए वो इस्लाम से ऐसे ही खारिज हो जाते हैं और इसकी सबसे बड़ी मिसाल कुरान पाक में मौजूद आयात है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बताई हुई है और सही अहदीस इसके ऊपर मौजूद है क्योंकि ये मेरा मौजू नहीं है तो मैं इस मौजू की तरफ नहीं आऊँगा सिर्फ बात निकली थी तो मैं गो थ्रू हो रहा हूँ ये बात कहता हुआ तो इस पर यकीन करना इसके ऊपर आना अपने ईमान को डगमगाने के मुतरद होता है बाकी अल्लाह ताला हम सबको इससे महफूज रखे आमिर और यहाँ पर सबसे अहम एक आर एस एस का सिंबल है ये सिंबल बहुत ख़तरनाक है और यही सिंबल इनको फ्री मेसनरी के साथ जोड़ देता है क्योंकि फ्री मेसनरी में भी यही सिंबल इस्तेमाल किया जाता है इस सिंबल का मतलब होता है कि अगर मैं अपने कल के कोई भी राज या बातें जो अंदरूनी तौर पर होती है वो मैं उन राजों को फाश करूं तो मुझे काट के दो हिस्सों में फेंक दिया जाए और मैं उस पर राजी हूं ये साइकोलॉजिकल गेम है अपने आप को रिमाइंड कराया जाता है कि अगर मैंने ये किया तो फिर मुझे कत्ल कर दिया जाएगा और ये ऐसा होता है मैं उसकी मिसाल देता हूँ आपको इंटरनेशनल लेवल पे अगर मैं बात करता हूँ तो रिसेंटली जीन हैकमैन उसके बारे में आप खुद जाकर पढ़ लें कि उसके साथ क्या हुआ है अगर आर की बात करेंगे तो पंडित दीनदयाल यातयात इसको पटरी पे रख कर क़त्ल किया गया था और इसके दो हिस्से किए गए थे और ये ज़रूरी नहीं है कि इनको पटरी पे ही रख के कत्ल किया जाए इनको मुख्तलफ अंदाज में मार दिया जाता है जो ज़रा सा भी शक हो इनको कि ये कुछ बताने वाला है कुछ बोलने वाला है अगर आर की ही बात करेंगे तो इसमें गोपीनाथ मंडे पर्वत महाजन सुषमा स्वराज और अरुज जैकली शामिल हैं इनके बारे में आप मालूम कर लें उनके बारे में देख लें कि उनकी मौतें किस तरह हुई हैं सस्पिशियस अंदाज में उनकी डेथ्स हुई हैं जो बजायर आम लोगों के लिए एक आम मौत थी मगर वो आम मौतें नहीं थी इनके साइंस और सिंबल्स होते हैं ना ये आम लोगों को समझ नहीं आते हैं इस हवाले से इनके बेतहा साइंस हैं सिंबल्स हैं और ये जो साइंस एंड सिंबल्स हैं ये ऐसे ही नहीं क्रिएट किए गए हैं किसी भी महफिल में कोई शख्स चला जाए तो जिसको लोग नहीं जानते हैं तो वो अपने आप को मुतारफ कराता है कि मैं क्या करता हूँ क्या पढ़ा लिखा हूँ किस ऑर्गेनाइजेशन से वाबस्ता हूँ जबकि इनका मेंबर अगर उस महफिल में चला जाए तो खामोश साइंस एंड सिम्बल्स देता है जिससे उस महफिल में मौजूद अगर कोई फ्रीमेसन या उसके सब शाखों का कोई दूसरी तीसरी चौथी पांचवी शाख का कोई बंदा होगा तो वो फ़ौर पकड़ लेगा कि ये हमारा ही आदमी है इसी तरह आर के अंदर भी ये इसी तरह ही होता है साइंस एंड सिम्बल्स के हवाले से फ्री असम्बली की साइंस एंड सिम्बल्स के बारे में इसलिए भी हमारे पाकिस्तान के और इंडिया के आम लोगों को नहीं पता कि इस तरफ ध्यान नहीं दिया जाता ध्यान नहीं जाने दिया जाता मैं आपको ये दो किताबें रेकमेंड करूंगा। ये दो किताबें बहुत इम्पोर्टेंट हैं तो इनको कहीं से मिलें तो ज़रूर पढ़िए मगर ये इतने आराम से मिलेंगे नहीं आपको ये आप इसके थिकनेस का अंदाजा कर लीजिए कि किताबें कितनी थिक हैं कितनी मोटी हैं और ये इसके अंदर सारे साइंस हैं इसमें साइंस एंड सिंबल्स के बारे में एक एक डिटेल बताई गई है ये किताबें देख लें आप याद रहे जो पाकिस्तान से और इंडिया से बाहर ममालिक में हैं और इन किताबों को मंगा रहे हैं या वह हिंदुस्तान में या पाकिस्तान में इन ममाल के लोग अगर इन किताबों को मंगाएंगे तो अपना क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कतई ना करें और जो वहाँ पर रहने वाले लोग हैं और इस चीज़ को खरीदना चाहते हैं इन किताबों को ख़रीदना चाहते हैं तो आम बुक स्टोरस पर जाके इन किताबों को ढूंढने की कोशिश नहीं करें नहीं तो आप इनके फ्रेम में आ जाएंगे और आपका डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड जो आप इस्तेमाल करेंगे वो हर हफ्ते का जो एक बनता है कि कौन कौन सी किताबें खरीद रहा है उसका क्या इंटरेस्ट है जो उसका पूरा एक डाटा बन रहा है और वो सारा जा रहा है उधर तो आप उनकी लिस्ट में आ जाएंगे मोहतात होके खरीदें इन मौजूद के ऊपर अगर आप चांस नहीं ले सकते रेस्ट नहीं ले सकते तो कतई नहीं ये एक रिक्वेस्ट है एक नसीहत है अपना समझ के, के दे रहा हूँ बाकी आपकी मर्ज़ी तो साइंस एंड सिंबल्स जो हैं इसके अंदर बहुत अहमियत रखते हैं आप इनसे बच नहीं सकते आगे चलते हैं आरएसएस विवेक आनंद को ही क्यों प्रमोट करता है और विवेक आनंद वो शख्स है जो हरविजन सोसाइटी का एक ऑथोराइज मेंबर था और मास्टर मैसन था ये भी ऐसा ही है तो मेरा ख्याल है अब आपको समझ में आ गया होगा कि आरएसएस की मीटिंग नेटवर्किंग शाखाएं, सिंबल्स क्या क्या हैं चलो इसको थोड़ा सा और मजीद खोलते हैं मैंने शुरू में बात की थी एक एपरेन की जो कि फ्री मैसनरी में, में बहुत इंपॉर्टेंट हैसियत रखता है इस एप्रेन को सामने रखते हैं और इसके साथ मैच करते हैं आर एस एस की सिंबलिज्म को एक मखसूस जूता इसमें दिखाया गया है और ये मखसूस जूता आपको आर एस एस के रहनुमा पहने हुए नज़र आते हैं और उनकी जो सेकेंड चेन ऑफ कमांड होती है उनके भी पांवों में चढ़ावा नज़र आता है ये मखसूस जूता वही ही है जो मेसनरी में भी पहना जाता है फिर आ जाते हैं एक सीढ़ी के निशान के ऊपर यानी कामयाबी की सीढ़ी इसको हिंदी में कहेंगे हम सफलता की सीढ़ी जो कि इनकी ही इंटेलेक्चुअल डिस्कशंस के अंदर अक्सर जूनियर्स को दी जाती है या जूनियर्स को यह लॉलीपॉप दिया जाता है सफलता की सीढ़ी फिर आ जाते हैं हैमर हैमर का निशान ये हैमर का निशान का मतलब है ठोकना, और ये ठोकना दोनों अंदाज में है ठोकना और ठोकना। ये जो दूसरा वाला ठोकना मैंने कहा है इसका मतलब है आइडियोलॉजी को या अपनी जो बनाई हुई आइडियालॉजी है इसको थोपना इसका मतलब है कि अपने बनाए हुए निसाब या किताबों के आगे किसी भी आसमानी किताब या हदायत जो कि आम इंसान के लिए उतारी गई होती है उनके अवतारों की तरफ से या उनके नबियों की तरफ से चाहे वो इनके पुरानों में ही क्यों ना हो या मुसलमानों को अगर आप मिसाल पे ले लेते हैं तो उसमें कुरान और सही हदीसी क्यों ना हो और हिंदुओं में पुरान और इनकी जो दूसरी किताबें हैं जो इनकी मज़हबी किताबें हैं उसकी बात कर रहा है उन्हें नहीं मानना है और ये चीज़ें वो अपने मेंबर्स को पढ़ने से रोकते हैं बाकायदा रोकते हैं बिल्कुल उसी तरह जैसे मुसलमानों को रोका जाता है कि कुरान और हदीस को डायरेक्ट मत पढ़ो नहीं तो गुमराह हो जाओगे वाट आर शेम ऑन यू आर एस एस के जो भी मजहबी लिबादा ओढ़े हुए रहनुमा होता है या होते हैं या उनके लोग अगर उनसे उनके मजहब के हवाले से कोई बात की जाए कि जी पुरानों में ये लिखा है या शास्त्रों में ये लिखा है या इनकी गीता में ये लिखा है और आप जो कह रहे हैं वो किस तरह ये चीज़ें मैच करती वो मैच नहीं करती तो ये लोग उस आम इंसान के गले पड़ जाते हैं उनको मारने पीटने भी लग जाते हैं उन पर तशद्द करने लगते हैं क्या है ये हम मुसलमानों के अंदर भी नहीं हो रहा है जब भी रेफरेंस की बात की जाएगी जब भी रेफरेंस के साथ बात सुनाने की फरमाइश की जाएगी तो ये रहनुमा गले पड़ जाते हैं और बात को को सबाक से हटा के कहीं का कहीं डाइवर्ट कर देते हैं यह आर में होता है और दीगर कल्ट्स में भी होता है आर का कोई भी रहनुमा पुरानों को नहीं मानता जो कि उनका मजहबी उनकी तलीमत है आप उनसे उस पर बात नहीं कर सकते और ये हिदायत तमाम मेंबर्स को है ये इतनी सारी सिमिलरिटीज़ क्या ऐसे ही हैं मेरा ख़्याल है मेरे जितना कुछ मैंने बता दिए ये देन एनफ है आप इसी को कंपाइल कर लें प्रीमसनरी और आरएसएस की आइडियालॉजी को तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन कहाँ खड़ा है और अगर आपको ये आसान बातें भी समझ में नहीं आई है तो फिर आप अपनी इल्म में इजाफा कीजिए किसी भी इंसान का किसी भी मज़हब या दीन से ताल्लुक़ हो अगर उसने फ्री मेसनरी या उससे जुड़ी हुई कोई भी शाख जाने में या अनजाने में ज्वाइन कर ली तो फिर उनकी दी हुई तालीमात फिर वही उसका मज़हब होता है जो कि उस कल की दी हुई तालीमात होती है जबकि अगर वो मुसलमान घराने में पैदा हुआ हो या हिंदू घर में पैदा हुआ हो तो वो सिर्फ दिखावे के लिए ही मुसलमान और हिंदू रह जाता है और वो देखने में ही मुसलमान और हिंदू का हुलिया अपनाता है बहुत सारे लोगों को ये बात बहुत बुरी लग रही होगी मगर हकीकत यही है कि जो आसमानी किताबें हैं जो उनके अहकाम हैं वो हैं उसके ऊपर ना तो किसी फिरके की किताबों को ऊपर रखा जा सकता है किताब और हदीस की किताब के ऊपर या अगर हिंदुओं की बात कर ली जाए तो उनकी जितनी भी मजहबी किताबें हैं उनके ऊपर इनकी अपनी किताबें या आइडियोलॉजी को रखा जा सकता है और ना ही उनकाम को रोंदा जा सकता है जो कि खुदा की तरफ से आई हुई होती हैं चाहे वो हिंदुओं में चांकिया की पॉलिसी को ही क्यों ना आगे रखा जाए इसलिए चाहे हमारे हों चाहे इनके रहनुमा हों या इनके पंडित हों वो किसी भी सूरत में मजहबी किताबों से आगे नहीं जा सकते मगर यहाँ पर आम लोगों को इन कल्ट्स का हिस्सा बना दिया जाता है और उनको रगड़ दिया जाता है और इनको मिसयूज़ करके उनकी दुनिया तो ख़राब की ही जाती है आखिरत भी ख़राब कर देते हैं सिर्फ चंद लोग उसके बेनिफिशियरी होते हैं चंद आम लोग कुछ बेहतर पोजीशन पर पहुंच जाते हैं कुछ बेहतर हासिल कर लेते हैं मगर सब नहीं जाते अक्सरियत तबाह हो जाती है दुनिया में भी और आखरत में भी मैं अब एक मिसाल देखिए ये मामला ख़त्म करता हूँ क्योंकि वीडियो फिर लंबी हो जाती है भारत के वो राइटर्स जो फ्री मैसनरी पर लिखते हैं और महारत रखते हैं वो मानते हैं कि जवाहर लाल नेहरू और उनके वालद मोती लाल नेहरू भी फ्री मैसन्स थे और उसकी मिसाल ये है कि जिस वक्त इंडिपेंडेंस 1947 में हो गई थी तो गांधी जी बनाना चाहते थे सरदार पटेल को वजीर अजम मगर जवाहर लाल नेहरू फैल गए थे और जवाहरलाल नेहरू को वोट भी नहीं मिले थे मगर गांधी जी ने उनको सपोर्ट किया था दबाव के तहत गांधी जी कैसे दबाव में आ गए थे तो सरदार पटेल को बाद में इग्नोर किया गया और जवाहरलाल नेहरू को प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी दी गई थी और उसके कुछ अरसे के बाद ही गांधी जी आज भी आवाम को समझाया और दिखाया जाता है कि ए पार्टी के मसाइल हल नहीं कर रही है जबकि बी एकदार में आकर मसाइल हल कर देगी जबकि ए हो या बी हो दोनों ही की टॉप लीडरशिप और इनकी सेकंड कमांड्स फ्री मैसनरी के या तो मेंबर्स होते हैं या फिर इनके चमचे होते हैं अब आवाम ए को चूज़ करे या बी को पॉलिसी मेकर्स फ्री मैसनरी ही होगी जबकि पार्टी ए हो या बी हो पार्टियाँ भी अलग अलग होंगी चेहरे भी अलग अलग होंगे और दोनों की जो पॉलिसी जो के वहाँ से आ रही होती है यहाँ से आ रही होती है उसकी वजह से आवाम हमेशा परेशान होती है और मुसलसल परेशानियों में मुबला रहती है और सल्लल्लाहु सल वसलम का की हदीस मुबारक है कि हर गुजरा हुआ दिन आने वाले दिन से बेहतर था यानी हर आने वाला दिन बद बत से बदतर होता चला जाएगा और वो हो रहा है और ये सारा कुछ इसी पॉलिसी के तहत जो कि पूरी दुनिया पर लागू हो चुकी है वन वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ आहिस्ता आहिस्ता लेके जाया जा रहा है बनानी तो मुझे ये आरएसएस के ऊपर थी मगर बहुत सारी सिमिलरिटीज़ मैंने देखी हैं तो इसलिए कोशिश की है कि मवजना कर दूँ और जो कुछ आसान अल्फाज में बता सकता हूँ वो मैंने बता दिया अकलो फहम रखने वाले सोच समझ रखने वाले लोग जो कि अपने दीन से मुखलस हैं अपने अल्लाह से मुखलस हैं अपने रसूल से मुखलस हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसलम और वहाँ पर यानि हिंदुस्तान में जो अपने मज़हब से मुखलस हैं बाकी आपकी मर्ज़ी अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा अल्लाह तला से दुआ है कि मुझे आपको और तमाम लोगों को जब हम इस दुनिया से रखसत हो रहे हों तो अल्लाह ताला हम सब राज़ी रहे और आगे के मराहिल आसान करे आमीन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू